So good morning everyone. Now the last of the times we had been talking about this assessment of charitable and religious institutions. Now as such basic chapter kal ke discussion mein humne pad liya tha. Ab bilkul hi kuch chote chote tidbit points bache hain. Unko hum dekh lete hain. Initially what we studied in the beginning of this chapter was what is a charitable and a religious institution and what is a trust rather. So, we have trust ka concept padha, types of trust padhe. Fir uske baad humne charitable and religious institutions jo hote hain, charitable religious trust ke bare mein padha. Kuch case laws padhe jo batate hain education ke bare mein and the predominant intention if it is education. भले उसमें इंसिडेंटली प्रॉफिट होता है तो भी वो चैरिटेबल इंस्टीट्यूशंस की डेफिनेशन में आएंगे. अब ओरिजिनली व्हाट वी डिस्कस्ड इन दिस चैप्टर वाज द एग्जम्पशन अंडर सेक्शन 11 टू 13. नाउ इन इनकम टैक्स फॉर चैरिटेबल एंड रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस दे हैव गिवन इंसेंटिव्स अंडर सेक्शन 11 टू 13 ऑफ द एक्ट. नाउ टू क्लेम द एग्जम्पशन अंडर सेक्शन 11 टू 13 you have to fulfill certain conditions. Condition number one, there should be a trust or a similar obligation. It should be a public trust. It should be a written trust. It should be wholly charitable and wholly religious. And the last condition, which was most important condition rather, was it should be registered under section 12A, 12AA of the Act. Now, 12A ke registration ka process kuch aisa tha. You have to apply for the registration to the Commissioner of Income Tax. Commissioner will conduct inquiry and after conducting inquiry, Commissioner will pass an order. Now, order has to be passed within 6 months from the end of the month in which assessee applies. So, assessee ne jab bhi registration ke liye apply kiya, uska month ka end of the month se 6 mahine mein Commissioner ko order pass karna hai, where he will grant the registration or he will deny the registration. He can grant the registration or deny the registration. Now, in this order, right, in this order where he passes this order, if he denies the registration, then you are not exempt, but you can challenge this order in appeal to the ITAT. But if he grants the registration, the effective date of registration will be the first day of the previous year in which the application for registration is filed by the assessee. However, the registration can apply for earlier years if all the three conditions are satisfied. Un saalon ke assessment pending hai, ऑब्जेक्ट में कोई चेंज नहीं हुआ है एंड थर्ड एंड द लास्ट इज उन सब सालों के रादर बायलॉज भी सेम है, ऑब्जेक्ट्स भी सेम है. सो इफ दोज कंडीशंस आर सेटिस्फाइड देन द रजिस्ट्रेशन वुड बी इफेक्टेड फॉर दोज इयर्स आल्सो. देन रजिस्ट्रेशन इज अ लाइफ टाइम रजिस्ट्रेशन एंड वंस यू हैव बीन रजिस्टर्ड यू नीड नॉट अप्लाई अगेन फॉर रजिस्ट्रेशन. It is not an annual process, it is a lifetime registration. However, if the objects change, then you have to apply for registration again. Plus, registration once granted can be cancelled by the Commissioner of Income Tax under section 12AA subsection 3 if any of the three conditions is satisfied, activities are not genuine, activities are not carried in accordance with the bylaws, and there is a default under section 13 which is a recurring default. But before cancelling the registration, reasons recorded in writing, natural justice, opportunity of being heard shall be provided. Now, section 11 and 12 aap par lagega, agar aap registered ho, obviously you will get the exemption. Now, ek do case yahan bhi humne padhe the, Meenakshi Amma Endowment Trust and Ramoji Foundation. Meenakshi Amma Endowment Trust ka philosophy thi ki trust agar रजिस्टर कराना चाहता है तो कमिश्नर को रजिस्ट्रेशन करते समय ही हैज टू सी द ऑब्जेक्ट्स ऑफ द ट्रस्ट एंड ही कैन नॉट गो इनटू द एप्लीकेशन ऑफ इनकम एंड से कि आपने पैसा कहां अप्लाई किया. ही कैन नॉट गो इनटू दैट एस्पेक्ट. सेकेंडली जहां तक बात आती है रामोजी फाउंडेशन की, तो रामोजी फाउंडेशन में कोर्ट के अप्रूवल की आवश्यकता नहीं है. अगर ट्रस्ट डीड में लिखा है कि विदाउट द अप्रूवल ऑफ द कोर्ट the bylaws can be amended. Now section 11 of the act ye batata hai ki income ka calculation kaise hoga. Now the question is, we are registered under 12AA
although we are registered under 12AA, automatically we would not get the exemption. And the exemption would be available only subject to the conditions of Section 11. So under Section 11, whatsoever corpus donation is there, corpus donation is outrightly exempt. Now, so far as the other income is concerned, income from property held under trust, which comprises of four income, that is voluntary donation, donation in kind, capital gains and any income which is incidental to the attainment of objects. In charo income ke liye ek to Section 11 1A ke antargat capital gain ka exemption diya hai, which is a reinvestment benefit given, plus sari income from property held under trust ke liye Section 11 subsection 1 and subsection 2 mein exemption hai. Now under Section 11 subsection 1, you can do the application of income, and under Section 11 subsection 2, you can do the accumulation of income. And what I said yesterday was that there is a systematic process. Sabse pehle aapko income from property held under trust nikalni chahiye. Income from property held under trust nikalte samay ek do baatein yaad rakhni chahiye. Number one, jo income aap calculate kar rahe ho, wo income net income hogi. Kharche minus karne ke baad, wo kharche commercial principles mein minus honge. Number two, depreciation bhi minus nahi hoga. Depreciation will not be allowed because asset ki puri cost hi application of income rehti hai. Then income from property held under trust aapne nikala. Wo income from property held under trust mein ek aur baat thi ki aapko kisi aur section ka exemption nahi milega, because you are claiming exemption under this section, you would not get exemption under any other section. Once you have calculated the income from property held under trust, now step 2 comes into being, or step 2 hai exemption. Now exemption mein capital gain ka to alag se reinvestment benefit hai, jiski philosophy hai ki aap agar current financial year mein naya capital asset khareed lete ho, agar usme pura sale consideration invest kar dete ho, to capital gain exempt hai. Kam amount invest karte ho to ek formula hai, cost of new asset minus cost of old asset, us formula se exemption milega. Now apart from that, the real exemption is this: for the income from property held under trust, step 2, automatic accumulation. Seedhe seedhe income ka 15% exempt karna hai, koi usme confusion nahi hai. Bagri foundation ka case humne padha tha, jisme humne kaha tha ki 15% humko kharch karna hai, alag se uske bare mein aur koi baat nahi hai. Usko na to kahin use karna hai, na usko 5 saal mein kahin apply karna hai, 11 subsection 5 ke investment mein nahi rakhna hai, koi restriction us 15% ke upar nahi hai. Uske alawa jo agli baat aati thi, step 3, once 15% bahar kar diya to aapke upar obligation hai ki aap us paise ko apne object ke liye use karo. Use karo ka maine simple matlab bataya tha, outflow, application of income outflow, and every outflow of income would basically be an something jiska deduction aapko milega. Trust ke calculation ki bahut badi baat hai ki jo P&L appropriation ki cheeze hain, jo profit ka use hai, वह भी eligible है. बस यही trust के exemption की theme है कि जो भी आप outflow कर रहे हो वो आपको सब का deduction मिल जाएगा. Whatsoever you are doing for your charitable and religious objects would be allowed. You may purchase fixed assets out of it. You may give donation to some institutions. Whatsoever you do will be eligible for deduction. यहाँ पे अपन ने 5 बातें पढ़ी थी, जिसमें एक था depreciation का deduction income कमाने के लिए नहीं मिलता है, वो हमने कहा था. दूसरा हमने कहा था 40A 1A और 40A 3 का disallowance application of income में लगेगा. अभी विचित्र बात यह है कि income निकालने के लिए वो नहीं लगेगा, पर income को जब apply करते हो 40A 1A and 40A 3 लगेगा. तो application के संबंध में वो restrictions आ जाएंगे. Number 3 हमने पढ़ा था, if the amount is set apart, even if it is paid later on, it would be eligible for deduction. The case was HEH Nizam Trust. उसके बाद हमने पढ़ा था कि पिछले साल का एक्सेस एप्लीकेशन कैन बी एडजस्टेड विद द करंट ईयर्स एप्लीकेशन, इट कैन बी ट्रीटेड एज करंट ईयर्स एप्लीकेशन. और उस समय केस हमने पढ़ा था, दैट वाज द केस ऑफ महाराणा ऑफ मेवार चैरिटेबल फाउंडेशन. अपार्ट फ्रॉम दैट हमने ये पढ़ा था कि हमारी इनकम में से हम डोनेशन दे सकते हैं, बट दैट डोनेशन शुड नॉट बी फॉर अ कॉर्पस, अदरवाइज वी कुड हैव वेरी इजिली कन्वीनियंटली avoided the application of income, कि यहां पर से हमने application डाल दिया और वहां जिस institution को दिया उसको corpus donation receipt हो गई, जो कि एक tax free receipt है. तो ये बातें हमने पढ़ी.
Now, once that all is done, you can do accumulation with the permission of AO. When you do the accumulation with the permission of AO, the philosophy is ki 15% ke upar ab aap accumulate karna chahte ho, wo accumulation ke liye aapko AO ko ek form mein, relevant form mein apply karna padega. We said that form is form number 10. उसमें आपको AO को अप्लाई करना पड़ेगा. ये एप्लीकेशन ड्यू डेट ऑफ फाइलिंग ऑफ रिटर्न तक देनी चाहिए. अगर नहीं दिया तो एप्लीकेशन अक्यूमुलेशन ओवर 15% अक्यूमुलेशन ओवर 15% शैल नॉट बी अलाउड. तीसरी बात हमने कही थी कि उसमें हमको पर्पस बताना पड़ेगा, जिसपे दो केस लॉ थे, सिंघानिया चैरिटेबल ट्रस्ट कैलकटा हाईकोर्ट एंड द केस ऑफ दिल्ली होटल एंड लॉजिंग एसोसिएशन. इन दोनों केसेस में कॉन्ट्ररी इशू ये था कि पर्पस स्पेसिफिक होना चाहिए या जनरल पर्पस भी चलेगा. दिल्ली हाई कोर्ट सेड जनरल पर्पस भी चलेगा, जबकि कैलकटा हाई कोर्ट कहता है कि जनरल पर्पस नहीं चलेगा. यू हैव टू गिव अ स्पेसिफिक पर्पस. उसके बाद आपको टाइम लिमिट बताना है कि पैसे को उतने समय में खर्च करोगे. पैसे को उतने ही समय में खर्च करना है. अगर उतने समय में खर्च नहीं करते हो तो एट द एक्सपायरी ऑफ दैट ईयर अगले साल वो टैक्सेबल हो जाएगा. जैसे आपने कहा दो साल में खर्च करेंगे, तो अगर दो साल में नहीं खर्च करते हो तो इट वुड बी टैक्सेबल इन द थर्ड ईयर, राइट? दैट इज वॉट वी डिस्कस्ड एंड सेड एट दैट टाइम. इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट बात हमने और पढ़ी थी, डिस्कस की थी, वो ये थी कि मैक्सिमम आप AO को कह सकते हो कि मैं पैसा इतने साल में यूज करूंगा, विच इज 5 years. यू कैन नॉट से कि आई विल यूज इट बियॉन्ड 5 years. प्लस उसके बाद एक आखिरी चीज, जब तक पैसा यूज नहीं करते तब तक उसको परमिटेड इन्वेस्टमेंट में रखना है. अगर आपने उसको परमिटेड इन्वेस्टमेंट में नहीं रखा तो अच्छा भला मिलता हुआ एग्जम्पशन आपको डिनाई हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा. वो अमाउंट जो मिसयूज कर लिया दैट विल बिकम रीटैक्सेबल. इसके अलावा एक ऑल्टरनेट चॉइस ये है कि इंस्टेड ऑफ डूइंग अक्यूमुलेशन ओवर एंड अबोव 15%, यू कैन ऑल्सो डू एप्लीकेशन, डीम्ड एप्लीकेशन. नाउ डीम्ड एप्लीकेशन दो reasons से होती है. रीजन नंबर वन इज यू कैन डू डीम्ड एप्लीकेशन बिकॉज द मनी इज नॉट रिसीव्ड ड्यूरिंग द ईयर. सो इफ द मनी इज नॉट रिसीव्ड ड्यूरिंग द ईयर, व्हाट यू कैन डू इज इस साल ऐसा मान सकते हो कि वो अप्लाई हो गया, बट जिस साल वो मिल जाए उस साल या उसके अगले साल में उसको खर्च कर देना. अगर नहीं किया तो इट विल बिकम टैक्सेबल. प्लस दूसरा पॉइंट दिया गया है डीम्ड एप्लीकेशन में, फॉर एनी रीजन व्हाट सो एवर यू लाइक यू कैन डू इट एज डीम्ड एप्लीकेशन. तो फॉर एनी अदर रीजन यू कैन डू इट एज डीम्ड एप्लीकेशन. एग्जाम का एक ट्रिगर पॉइंट है, मैंने बताया था, और ट्रिगर पॉइंट है अमाउंट इज रिसीव्ड ऑन द लास्ट डे ऑफ द ईयर. सो बिकॉज द अमाउंट इज रिसीव्ड ऑन द लास्ट डे ऑफ द ईयर, देयरफॉर what will happen is you can treat it as deemed application, and because it is a deemed application to ultimately agle saal usko use kar lena, is saal nahi use kar paaye koi baat nahi. Halanki maine kaha tha practically deemed application nahi kaam aata hai, exam purposes ke liye zarur se ye kaam aa sakta hai. Now once this was done we went to section 13. Under section 13 kitna sara aap dekho theory kitni hai, and all this theory would be relevant for the class. Under section 13, what happens is, for certain default on the part of the assessee, अच्छा भला मिलता हुआ exemption deny हो जाएगा, जिसमें पहला point है कि अगर any charitable institution is there, which is for the object of general public utility, अगर वो income का 20% से ज़्यादा उनकी receipts, business receipts हैं, तो ऐसी परिस्थिति में अच्छा भला मिलता हुआ exemption, full exemption इस साल के लिए डिनाई हो जाएगा. सेकेंड पॉइंट हमने वहां पढ़ा कि अगर कोई चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन है बट दिस चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन इज फॉर पर्टिकुलर रिलीजन, तो अच्छा भला मिलता हुआ एग्जम्पशन डिनाई हो जाएगा. हमने कल एग्जाम्पल लिए थे कि एक स्कूल है और वो स्कूल किसी पर्टिकुलर रिलीजन के बच्चों को ही एडमिशन देता है, तो ऐसी परिस्थिति में अच्छा भला मिलता हुआ एग्जम्पशन डिनाई हो जाएगा. धर्मशाला है जिसमें केवल हमारे समाज के लोग ही रुक सकते हैं, सो दैट इज नॉट एक्सेप्टेबल एंड जैसे एग्जम्पशन नहीं मिलेगा. फिर अगली बात हमने कही थी, इफ यू गिव अनरीजनेबल बेनिफिट्स टू द ट्रस्टी और टू द डोनर, जिसने आज तक 50,000 से ज्यादा डोनेशन दिया है, टू द ऑथर, टू द मैनेजर और देयर रिलेटिव और देयर कंसर्न्स, तो अनरीजनेबल बेनिफिट देना एक्सेप्टेबल नहीं है. पॉइंट यह है कि अगर आप अनरीजनेबल बेनिफिट देते हो तो जितना अनरीजनेबल बेनिफिट देते हो उतना ही एग्जम्पशन डिनाई हो जाएगा. उसके बाद अगली चीज आती है, दैट इज अमाउंट इज इन्वेस्टेड इन अदर मोड्स
अदर देन सेक्शन 11 सबसेक्शन 5 परमिटेड इन्वेस्टमेंट के अलावा आपने कहीं इन्वेस्ट किया तो अच्छा भला मिलता हुआ एग्जम्पशन डिनाय हो जाएगा, पर जितना मिसयूज किया उतना डिनाय होगा। प्लस आपको अगर कोई डोनेशन ही नॉन परमिटेड इन्वेस्टमेंट के रूप में मिला तो उन्होंने एक साल का आपको कट ऑफ दिया है कि एक साल में उसको परमिटेड इन्वेस्टमेंट में कन्वर्ट कर लेना, नहीं तो वो एग्जम्पशन डिनाय हो जाएगा। इसके बाद अगली चीज आती है, इफ यू इन्वेस्ट इन शेयर्स इन अ कंपनी सेम नॉन परमिटेड इन्वेस्टमेंट यू विल नॉट गेट एग्जम्पशन। अनोनिमस डोनेशन आपको मिलता है 11 सेक्शन 115 बीबीसी में, तो अनोनिमस डोनेशन इज टैक्सेबल, उसमें कोई डिडक्शन नहीं मिलेगा, 15% और 85% और वो सब का बेनिफिट नहीं मिलेगा। अनोनिमस डोनेशन अपने को अलग से पढ़ना है, वो बचा है। फिर उसके बाद अगली चीज आती है, अगर रिटर्न ड्यू डेट तक नहीं भरते हो, प्लस अगर आप एओ को फॉर्म 10 ड्यू डेट तक नहीं भरते हो, तो ऐसी परिस्थिति में अक्यूमुलेशन ओवर एंड अबव 15% शैल नॉट बी अलाउड। एंड अगर रिटर्न ड्यू डेट तक नहीं भरते हो तो ऐसी परिस्थिति में तो इस साल बिल्कुल भी एग्जम्पशन नहीं मिलेगा, तो एक रुपए का भी एग्जम्पशन नहीं मिलेगा, जो आपकी नॉर्मल इनकम है उस पर आपको टैक्स लग जाएगा। सो दैट इज व्हाट वी डिस्कस्ड। इसके अलावा कल और पढ़ा था 1023C, 1023C कहता है कि अगर कोई चैरिटेबल और रिलीजियस इंस्टीट्यूशन है उसको अप्रूवल लेना चाहिए, और अप्रूवल लेकर अगर 85% इनकम अप्लाई और अक्यूमुलेट कर लेते हैं तो उनको एग्जम्पशन मिलेगा। सो द फिलॉसफी इज एंटायरली सेम एज 11 to 13, बट इट इज अ ऑल्टरनेटिव एग्जम्पशन विच इज गिवन। यू कैन ईदर गो फॉर 1023C और गो फॉर 11 to 13। पीपल इन रियल लाइफ ट्राई टू गेट बोथ ऑफ देम, 1023C भी ले लो, 11 to 13 भी ले लो, कहीं से कहीं तक कोई प्रॉब्लम नहीं है, दोनों आप एग्जम्पशन क्लेम कर सकते हो, ऐसा लोग कर लिया करते हैं रियल लाइफ में। नाउ जहां तक बात आती है एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन और हॉस्पिटल की, अगर उनकी एग्रीगेट एनुअल रिसिट्स 1 करोड़ तक है या फिर इफ दे आर सब्सटैंशियली फाइनेंस बाय गवर्नमेंट, तो ऐसी परिस्थिति में उनको अलग से रजिस्ट्रेशन की जरूरत नहीं है, इट इज एन ऑटोमेटिक एग्जम्पशन। उनको 85% भी अप्लाई नहीं करना है, रजिस्ट्रेशन भी नहीं लेना है, ऑटोमेटिकली उनकी इनकम एग्जम्प्ट हो जाएगी। दैट इज व्हाट वी डिस्कस्ड यस्टरडे। मैंने कहा था ये एक साइलेंट अटैक है, दे विल कंफ्यूज यू बाय सेइंग कि एसएससी 12AA में रजिस्टर्ड है। आप सोचोगे 12AA में रजिस्टर्ड है, पर फिर वो कह देंगे कि उनका एक ऐसा स्कूल है जिसकी रिसिट्स 1 करोड़ तक की है। अगर 1 करोड़ तक की रिसिट्स है तो ऐसी परिस्थिति में दैट इंस्टीट्यूशन इज आउटराइटली एग्जम्प्ट और उसको कोई 85% इनकम अप्लाई करने की जरूरत नहीं है। 12AA में रजिस्ट्रेशन डज नॉट मीन कि 1023C नहीं मिलेगा। इवन इफ यू आर रजिस्टर्ड अंडर 12AA, स्टिल यू कैन क्लेम द एग्जम्प्शन अंडर सेक्शन 1023C। अब ये सब के बाद आज फाइनली अपनी बात अपन चालू करते हैं, आखिरी फेज पर है और इसके बाद चैरिटेबल रिलीजियस इंस्टीट्यूशन का टैक्सेशन खत्म हो जाएगा। फटाफट से इसको पढ़ते हैं, चैप्टर को खत्म करते हैं। अनोनिमस डोनेशन अंडर सेक्शन 115 बीबीसी, ये इसका हेडिंग है। और जैसा कि मैंने कहा, आजकल जब एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं तो सारे मसाले एक साथ वो दे देते हैं, पूरी रेसिपी आपको मतलब एक साथ तैयार करनी है, पूरा सब इंग्रेडिएंट्स उसमें इन्वॉल्व है। अब एग्जाम में जब क्वेश्चन आएगा, दे विल से डिप्रिसिएशन, दे विल से अमाउंट इज डीम्ड टू बी अप्लाइड, दे विल से कि यहां पर हमने कुछ अमाउंट सेट अपार्ट किया था, पिछले साल का एक्सेस एप्लीकेशन था, ट्रस्टी को अनरीजनेबल बेनिफिट दे दिए, सब कुछ आएगा। और साथ में यह भी आएगा अनोनिमस डोनेशन। बहुत ही छोटी सी बात है, बात को समझो। अनोनिमस डोनेशन बेसिकली होता है वो डोनेशन जहां पर आपने डोनर्स की डिटेल नहीं रखी, नाम पते वगैरह का हिसाब नहीं रखा। अब वैसे तो चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन में जनरली या रिलीजियस इंस्टीट्यूशन में जनरली नाम पते रखना संभव नहीं है। थिंक अबाउट इट, जनरली जो डोनेशन होता है वो गुप्त दान ही होता है। हम मंदिर में गए, वहां पर हमने 100 रुपए दिए, तो साथ में 100 रुपए के साथ वो डोनेशन बॉक्स में हम अपना पैन कार्ड की फोटोकॉपी या आधार कार्ड थोड़ी लगा देते हैं कि साहब ये मैंने दिए हैं याद रखना, ऐसा तो लगा नहीं देते हैं। ऑब्वियसली इट हैपन्स दैट द डोनेशन इज ऑलवेज अनोनिमस। डोनेशन इन जनरल इज ऑलवेज एन अनोनिमस डोनेशन एंड यू डोंट गिव द डिटेल्स ऑफ योर नेम एंड एड्रेस। मंदिरों में अनोनिमस डोनेशन चल सकता है, चैरिटेबल इंस्टीट्यूशंस में अनोनिमस डोनेशन चल सकता है, सब जगह चलेगा। पर दो ऐसे इंस्टीट्यूशन हैं
जहां पर उन्होंने अनोनिमस डोनेशन को प्रतिबंधित किया है। बस ये दो इंस्टीट्यूशन है और वही 1023 सी वाले दो इंस्टीट्यूशन, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन एंड हॉस्पिटल। उन्हीं के लिए 1023 सी था। 1023 सी पढ़ा ही किसके लिए? एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन एंड हॉस्पिटल। बाकी में तो नॉर्मल मैकेनिज्म है जो 11-13 जैसा ही है, ठीक है। यू कुड हैव डन द सेम मैकेनिज्म हियर एंड गॉट इट रजिस्टर्ड। बट जहां तक बात आती है एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन और हॉस्पिटल के लिए, उनके लिए ही अलग से प्रोविजंस है। सो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट यू शुड सी इन द एग्जाम व्हाट इज योर इंस्टीट्यूशन। अगर आपका आपका इंस्टीट्यूशन अदर देन एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन और हॉस्पिटल है, तो आपको न तो 1023 सी की बात आएगी, न सेक्शन 115 बीबीसी की बात आएगी। ओनली इफ अगर आपका इंस्टीट्यूशन एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन और हॉस्पिटल है तो 1023 सी की बात आएगी एज वेल एज 115 बीबीसी की बात आएगी। अब एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में क्या होता है, ऐसा देखा गया, एक अपने देश में बहुत बड़ा स्कैंडल हुआ था और वो स्कैंडल था व्यापम घोटाला, ठीक है। तो व्यापम घोटाले की थ्योरी यह थी कि कुछ लोग, हालांकि इट कैन नॉट बी एग्जैक्टली को रिलेटेड टू दैट, पर थ्योरी यह थी कि कुछ लोगों का एडमिशन कराने के लिए कुछ डोनेशन लेते थे, ठीक है, हमारे को कैपिटेशन फीस दे दो, डोनेशन दे दो। पिताजी का कहना है कि मैं डॉक्टर हूं, बेटे को डॉक्टर बनाना है, पिछले 2-3 साल से वो एग्जाम दे रहा है और वो टीएमटी या जो भी उसकी एग्जाम है वो पास नहीं कर पा रहा है। अब पिताजी का सोचना है बाय हुक्स और क्रुक्स, बेटा डॉक्टर तो बनना चाहिए, अपना अस्पताल है, अस्पताल कौन संभालेगा फिर? तो फिर व्हाट हैपेंड इज, पिताजी ने एक व्यक्ति से बात की और वो व्यक्ति का कहना है आपका बेटा डॉक्टर बन गया, बस आप तो जो हमारे कॉलेज है वो कॉलेज में 50 लाख रुपए डोनेशन दे दो और नाम पता मत बताना। नाम पता इसलिए मत बताना क्योंकि वो लिंक मिल सकता है ना कि इन्होंने डोनेशन दिया और इनके बेटे को एडमिशन मिला, तो गुप्त दान हमारे हॉस्पिटल में 50 लाख रुपए कर दो। आप 50 लाख रुपए दे दो, हम रसीद फाड़ लेंगे, हम हॉस्पिटल में उसको लिख लेंगे। पिताजी का सोचना था कि अपने को क्या पड़ी है, 50 लाख रुपए, दो नंबर के पैसे अरेंज किए उन्होंने क्योंकि एक नंबर में 50 लाख चेक से तो देंगे नहीं, गुप्त दान थोड़ी रहेगा वो, तो देयरफॉर कैश अरेंज किया और ये कैश डोनेशन उन्होंने उस हॉस्पिटल को दे दिया। दैट इज हाउ दैट अनोनिमस डोनेशन थ्योरी गोज ऑन। अब ये सब गड़बड़ उसके कारण हो रहा था, वो हॉस्पिटल कहता था कि साहब हमको तो डोनेशन मिला, अनोनिमस मिला या कैसा भी मिला, हम तो उसका 85% अप्लाई कर देते हैं, इससे एक और हॉस्पिटल की बिल्डिंग बनवा रहे हम। 50 लाख ऐसे 10 लोगों से मिला, 5 करोड़ रुपए हमने एक और बिल्डिंग बनवा दी, अगले साल एक और हॉस्पिटल चालू और लोगों को एडमिशन देंगे। सो देयरफॉर फॉर दैट रीजन नाउ व्हाट हैपेंड इस तरह के जो इंस्टीट्यूशंस चल रहे थे उनके ऊपर रोक कैसे लगाई जाए, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन, और इसमें हॉस्पिटल को डोनेशन दे दो आप, क्योंकि जनरली हॉस्पिटल का ही मैं एग्जांपल ले रहा हूं क्योंकि मेडिकल कॉलेजेस के साथ हॉस्पिटल अटैच्ड होते हैं। आई डोंट नो इफ यू नो इट और नॉट कि हमारा मेडिकल कॉलेज है, साथ में हमारा अस्पताल भी रहेगा, सो दैट इट इज अ रिक्वायरमेंट एक्चुअली दैट वे। तो या तो हमको डोनेशन दे दो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन को, हमारे कॉलेज में डोनेशन दे दो या हमारे अस्पताल में डोनेशन दे दो। दैट इज वॉट पीपल वर डूइंग कि साहब हमारे कॉलेज में बेटे को एडमिशन चाहिए तो या तो हमारे मेडिकल कॉलेज को एडमिशन दे दो या हमारा जो अस्पताल है उसको डोनेशन दे दो। गुप्त दान, गुप्त दान इसलिए ताकि उसका लिंक ना मिल सके, और हम तो ये कह देते थे कि साहब हमने उसका 85% अप्लाई कर दिया, अगर हमने उसका 85% अप्लाई कर दिया तो इनकम टैक्स का झगड़ा खत्म, तो हम एग्जम्पशन ले रहे थे, इनकम टैक्स एग्जम्पशन ले रहे थे ऐसे स्कैंडल्स करके। गवर्नमेंट को ठीक नहीं लगा, उन्होंने एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस एंड हॉस्पिटल्स के ऊपर यह रिस्ट्रिक्शन डाल दिया कि उनको अनोनिमस डोनेशन नहीं मिलना चाहिए, और अगर उनको अनोनिमस डोनेशन मिलता है तो वो अनोनिमस डोनेशन टैक्सेबल हो जाएगा एट मैक्सिमम मार्जिनल रेट 30%। एंड यू कैन नॉट आर्ग्यू कि सर हमने उसका 85% अप्लाई कर दिया। सबसे बड़ी बात यही है, एनी अनोनिमस डोनेशन whatever is received is taxable और उसका 85% अप्लाई करने का भी आपको चॉइस नहीं मिलेगा, outrightly the anonymous donation would be taxable। That is the philosophy of this proposition, any anonymous donation would be taxable and you cannot apply, you cannot say कि साहब मैंने उसका 85% अप्लाई कर दिया है।
इसमें एक छोटी सी बात आपको लिखी हुई मिलेगी और वो छोटी सी बात है कि ये प्रोविजन सिर्फ मेडिकल इंस्टीट्यूशंस और एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस पर ही लगेगा। जैसा मैंने बताया, एग्जाम क्वेश्चन है कि साहब एक मंदिर था और मंदिर के बाहर कोई व्यक्ति एक बॉक्स रख गया, बहुत बड़ा ट्रेजर बॉक्स रख गया, उसको खोला तो उसमें कई सारे हीरे मोती निकले और मुकुट निकला और कई सारे पैसे निकले, मंदिर को गुप्त दान मिला, इसका क्या होगा? तो हमारा यह कहना है कि मंदिर को गुप्त दान मिल सकता है, उसके ऊपर यह सेक्शन नहीं लगेगा। दे कैन अप्लाई 85% ऑफ इट, दैट्स इट। इफ दे अप्लाई 85% ऑफ इट, इट इज एक्सेप्टेबल। सो मंदिरों को और अदर चैरिटेबल इंस्टीट्यूशंस में कोई प्रॉब्लम नहीं है। दिस सेक्शन इज प्रिसाइजली फॉर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस एंड हॉस्पिटल। आई सेड इट व्हाई, इसलिए क्योंकि वो व्यापम से इसका कनेक्शन थोड़ा है कि साहब वो हमारे कॉलेज में बेटे को एजुकेशन दिलाने के लिए वो कैपिटेशन फीस, डोनेशन इस तरह की दी जाती थी, वो डोनेशंस के ऊपर ये रोक लगाने का आइडिया उनका है। इट इज टैक्सेबल टू दैट कॉलेज। अभी उनका कहना है कि ठीक है, गुप्त दान मिल सकता है। ऐसा नहीं है कि एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन को गुप्त दान ही नहीं मिल सकता है। ऐसा नहीं है कि एजुकेशनल या हॉस्पिटल को गुप्त दान नहीं मिल सकता है। अभी हॉस्पिटल के काउंटर पे एक बॉक्स रखा हुआ है और उसमें लिखा हुआ है कैंसर पेशेंट्स के लिए जो चाहे डोनेशन दे सकता है, और वहां पे कोई नाम पता लिख के तो देते नहीं है। किसी ने 150 रुपए दिए उसमें, अब 50 रुपए के साथ नाम और पता तो लिख के देते नहीं है, छोटा मोटा डोनेशन तो ऐसे मिल ही जाता है, गुप्त दान है वो तो। तो हॉस्पिटल को भी कैंसर पेशेंट्स के लिए गुप्त दान मिल गया। नाउ द क्वेश्चन इज वेदर ये गुप्त दान चलेगा क्या। तो उन्होंने यहां उस बारे में कहा है कि छोटा मोटा गुप्त दान चलेगा, और छोटा मोटा का क्राइटेरिया क्या है, अनोनिमस डोनेशन अप टू रुपीज 1 लाख साल भर का, पर ईयर है ना, पर ईयर लिमिट है ये, अनोनिमस डोनेशन अप टू रुपीज 1 लाख और 5% ऑफ टोटल डोनेशन। अनोनिमस डोनेशन अप टू रुपीज 1 लाख और 5% ऑफ टोटल डोनेशन विच एवर इज हायर। बड़े ध्यान से देखना आगे क्या लिखा है, अनोनिमस डोनेशन अप टू रुपीज 1 लाख और 5% ऑफ टोटल डोनेशन शैल नॉट बी ट्रीटेड एज अनोनिमस। इट वुड नॉट बी ट्रीटेड एज अनोनिमस। व्हाट डज इट मीन, इट वुड बी ट्रीटेड एज नॉर्मल डोनेशन। मतलब उसका 85% आप अप्लाई कर सकते हो। ये ऐसे नहीं समझ पड़ेगा, ये बहुत टिपिकल है, एग्जाम्पल से समझ पड़ेगा। तो अगले पेज पे देखो एग्जाम्पल दिए इस बारे में, बात को समझना है ना, बिल्कुल ध्यान से एग्जाम्पल 1 ले रहा हूं मैं, उस बात को समझना और उसके कारण अपन बाकी एग्जाम्पल कर सकते हैं। हमारे टोटल डोनेशन है 100 लाख। टोटल डोनेशन मतलब डोनेशन विच इज वॉलेंट्री डोनेशन प्लस अनोनिमस डोनेशन, सब मिला के टोटल डोनेशन है 100 लाख, राइट। ये 100 लाख इज इंक्लूडिंग अनोनिमस डोनेशन। अब इसका 5% लॉ कहता है ना, 5% 100 लाख का 5% कितना होता है, 5 लाख और रुपीज 1 लाख, तो और रुपीज 1 लाख विच एवर इज हायर, 5 लाख। उनका कहना है कि जो अनोनिमस डोनेशन है 8 लाख, उसमें से 5 लाख को अनोनिमस नहीं माना जाएगा। 100 लाख तो टोटल डोनेशन है, 8 लाख अनोनिमस है उसमें से। उनका कहना है कि टोटल डोनेशन का 5% मतलब 5 लाख, 5 लाख को अनोनिमस नहीं माना जाएगा, ठीक है ना। 8 लाख का अनोनिमस है, उसमें से 5 को अनोनिमस नहीं मानेंगे, तो अनोनिमस कितने को मानेंगे, 3 लाख को। अब अगर 100 में से 3 को अनोनिमस मानेंगे तो नॉर्मल डोनेशन कितने को मानेंगे, 97 को। मैथमेटिक्स टिपिकल है, जल्दी मत करना उसमें, जल्दी गलत होगा। दूसरा एग्जांपल लो, टोटल डोनेशन 10 लाख इंक्लूडिंग अनोनिमस, है ना। ये बात मैं रिपीट कर रहा हूं क्योंकि क्वेश्चन में बहुत कंफ्यूजन होता है कि अनोनिमस को ऐड करके 5% निकालना है या नहीं, तो अनोनिमस को ऐड करके 5% निकालना है। एंड टोटल डोनेशन 10 लाख, 10 लाख का 5% 50,000, 50,000 और 1 लाख, साल का 1 लाख का तो कट ऑफ है, 50,000 और 1 लाख विच एवर इज हायर, 1 लाख। साल भर में 1 लाख तक का डोनेशन अनोनिमस नहीं मानेंगे, 1 लाख तक का अनोनिमस चलेगा। अभी अपने एग्जाम्पल में तो 80,000 ही मिला है अपने को, तो 80,000 चलेगा, 80,000 चलेगा मतलब
अनोनिमस कितना मानेंगे? निल. 80,000 अनोनिमस है, 80,000 चलेगा अनोनिमस. तो अनोनिमस कितना हुआ? निल. अगर 1,000,000 में से अनोनिमस हुआ निल तो नॉर्मल कितना हुआ? 1,000,000. ठीक है, टिपिकल मैथमेटिक्स है, जल्दी मत करो, सोचो उसको जो मैं कह रहा हूं. 1,000,000 का तीसरा एग्जाम्पल, 1,000,000 का टोटल डोनेशन है, 1,000,000 का 5% कितना होता है? 50,000. 50,000 और 1,00,000, 1,00,000 तो है ही, 1,00,000 को अनोनिमस नहीं मानेंगे. अब 1,50,000 में से अगर 1,00,000 को अनोनिमस नहीं मानेंगे तो अनोनिमस कितने को मानेंगे? 50,000. अब अगर 1,00,000 में से 50,000 को अनोनिमस माना है तो नॉर्मल कितना है? 9,50,000. फोर्थ एग्जाम्पल, 2 करोड़ का टोटल डोनेशन है, 2 करोड़ का 5%, 1,00,000. 1,00,000 और 1,00,000, विच एवर इज हायर? 1,00,000. 1,00,000 को अनोनिमस नहीं मानेंगे. अपने को तो 8,00,000 ही अनोनिमस मिला है, तो 1,00,000 तक अनोनिमस नहीं मानेंगे. 8,00,000 मिला है, अनोनिमस कितना मानेंगे? निल. अब अगर 2 करोड़ में से निल को अनोनिमस माना तो नॉर्मल कितने को मानेंगे? पूरा 2 करोड़. दैट इज हाउ दिस सेक्शन विल ऑपरेट. ठीक है, इट इज नॉट अ वेरी इजी सेक्शन दैट वे, इट इज समवॉट टिपिकल सेक्शन, और ये अपने एग्जाम्पल हो जाते हैं. ठीक है, अंडरस्टैंड इट. अनोनिमस कितने को मानेंगे, नॉर्मल कितने को मानेंगे, टैक्सेबल कितने को करेंगे, टिपिकल है. अब एग्जाम में जब क्वेश्चन आएगा, आई बिलीव यू विल बी एबल टू हैंडल दैट आउट, कि अनोनिमस कितने को मानेंगे और टैक्सेबल कितने को मानेंगे. आई रिपीट इट दैट वे, एक बार एग्जाम्पल्स फिर देखो. टोटल डोनेशन इतना है, इसमें से 5% को अनोनिमस नहीं मानेंगे, तो जो बचा हुआ अमाउंट है उस बचे हुए अमाउंट को अनोनिमस मान सकते हैं. अब अनोनिमस का फिगर अराइव हो जाएगा इससे, तो अनोनिमस इतना है तो टोटल में से अनोनिमस माइनस कर दो, रेस्ट इज नॉर्मल डोनेशन, दैट इज व्हाट इज गिवन. इसके बाद, वंस वी आर डन विद दैट, इसके बाद आता है ये सेक्शन, ये हेडिंग, टैक्सेशन ऑफ प्राइवेट ट्रस्ट. यहां पे बस ये लाइन हाईलाइट करो, साइड में लिखो JFR और खत्म करो इसको, ये अपने लिए इररिलेवेंट है. प्राइवेट ट्रस्ट का टैक्स रेट क्या होता है? उसका एक्चुअली एक सेक्शन है, आई डोंट नो सेक्शन नंबर नहीं लिखा है, बट इट इज सेक्शन 162 एंड 164 ऑफ द एक्ट, 162, 164 ऑफ द इनकम टैक्स एक्ट, जो प्राइवेट ट्रस्ट के टैक्स रेट्स बताता है. तो प्राइवेट ट्रस्ट के ऊपर एक गिवन रेट से टैक्स लगता है, विच इज गिवन अंडर सेक्शन 162 एंड 164 ऑफ द इनकम टैक्स एक्ट. सो व्हाट सो एवर इट इज रिटन, प्राइवेट ट्रस्ट पर इन रेट से टैक्स लगेगा. आई डोंट नो इफ इन ऑफिस यू हैव सम प्राइवेट ट्रस्ट. प्राइवेट ट्रस्ट तो एग्जम्प्ट नहीं होते ना, तो प्राइवेट ट्रस्ट टैक्सेबल होते हैं, उनके रेट्स यहां पर दिए हुए हैं. अब इसके बाद अगला सेगमेंट आता है, और अगला सेगमेंट आखिरी हिस्सा है इस चैप्टर का, एग्जिट टैक्स. इसको पढ़ो, समझो और इग्नोर करो, ज्यादा टेंशन लेने की चीज नहीं है. इतना इंपॉर्टेंट इसलिए नहीं है क्योंकि अभी नया है, इवॉल्व हो रहा है. और क्या होता है कि ये सेक्शन वैसे बहुत टिपिकल है, बहुत इंपॉर्टेंट है, एंड व्हाट मे हैपन इज इट इज अ डिजास्टर एक्चुअली फॉर अ ट्रस्ट. क्योंकि आज तक अगर हमें इनकम टैक्स नहीं लगा, अचानक से किसी कारण से अगर हमारा रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गया, तो जीवन भर के सारे पाप धुल जाएंगे. जीवन भर में जितना कमाया है सब पे एक साथ टैक्स लग जाएगा, तो इट इज अ प्रेशर ऑन द चैरिटेबल ट्रस्ट्स. मान लो कोई चैरिटेबल ट्रस्ट है, रिलीजियस ट्रस्ट है, तिरुपति ट्रस्ट, आज तक इनकम टैक्स का नाम ही नहीं सुना, और 50,000 करोड़ रुपए की वेल्थ है उनके पास. अब उनका कहना है ठीक है होगी, आज अगर तुम्हारा 12AA का रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गया तो वो 50,000 करोड़ के ऊपर इनकम टैक्स लग जाएगा. दैट इज व्हाट वी आर सेइंग, पूरी वेल्थ, पूरी बैलेंस शीट पर टैक्स लग जाएगा. द आइडिया ऑफ दिस सेक्शन इज कि जिस दिन इनका रजिस्ट्रेशन खत्म होगा, जिस भी दिन होगा, उस दिन इनकी बैलेंस शीट पर टैक्स लगेगा, बैलेंस शीट के सारे असेट्स पर टैक्स लग जाएगा. दैट, और वो भी किस रेट से? 30% MMR, दैट इज इट. Now let me start reading it. A trust shall be liable to tax at MMR as exit tax. Tax ka naam hai exit tax. Tax lagega MMR ke naam se. Section hai 115 BBF. Aur chapter hai
चैप्टर 12EB, ठीक है. तो अ ट्रस्ट शैल बी लाइबल फॉर टैक्स एज एन एग्जिट टैक्स. अभी कब लगेगा उसके सिनेरियोज दिए अलग अलग. बेसिक सिनेरियो ये है कि अगर आपका एग्जम्पशन कैंसिल हो गया, खत्म, दैट इज द बेसिक सिनेरियो उन्होंने वो दिए हैं. और ये एग्जिट टैक्स कितने दिन में देना है? 14 दिन में. कब से 14 दिन? 14 दिन एक इवेंट से. इसको उस सेक्शन में लिखा है स्पेसिफाइड डेट. तो मैंने इसका एक सिंपल सा टेबल बना दिया. टेबल ये बनाया कि सरकमस्टेंस ये है तो आपको एग्जिट टैक्स इस सरकमस्टेंस के हिसाब से इससे 14 दिन में देना है. अलग अलग अपन देखते हैं पॉइंट. रजिस्ट्रेशन अंडर सेक्शन 12AA इज कैंसल्ड. अगर आपका 12AA का रजिस्ट्रेशन कैंसल हो गया तो आपको एग्जिट टैक्स देना है 14 दिन में. कब से? अगर रजिस्ट्रेशन के कैंसिलेशन की अपील आपने फाइल की थी, रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गया, तो ऐसी परिस्थिति में अगर उसको ऑर्डर को आपने चैलेंज किया था अपील में, अगर अपील आपने फाइल की थी तो ऑर्डर, अपील का ऑर्डर आने से 14 दिन में. अगर अपील नहीं फाइल की थी तो आपने एक्सेप्ट कर लिया था कैंसिलेशन, अगर आपने कैंसिलेशन एक्सेप्ट कर लिया था तो अपील का टाइम खत्म होने से 14 दिन में, 14 दिन में आपको एग्जिट टैक्स देना है. फिर उसकी बात, अगली बात आती है, अगर एसएससी ने अपने ऑब्जेक्ट चेंज कर लिए तो नए सिरे से रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई करना था. एज आई सेड इन द बिगिनिंग ऑफ द चैप्टर, इफ यू चेंज योर ऑब्जेक्ट्स यू हैव टू अप्लाई अगेन फॉर 12A रजिस्ट्रेशन. तो अगर आपने अपने ऑब्जेक्ट चेंज कर लिए तो नए सिरे से आपको 12A में अप्लाई करना था. नाउ अगर ऑब्जेक्ट चेंज करके आपने नए सिरे से रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई नहीं किया तो ऑब्वियसली ईयर एंड से 14 दिन में, 14 अप्रैल तक आपको एग्जिट टैक्स देना पड़ेगा. और फिर उसके बाद अगर ऑब्जेक्ट चेंज करने के बाद आपने रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई कर दिया था, अप्लाई तो कर दिया था पर उन्होंने रजिस्ट्रेशन नहीं किया, उन्होंने नहीं दिया रजिस्ट्रेशन, कोई बात नहीं, इस ऑर्डर को क्या आपने अपील में चैलेंज किया? वही कंसेप्ट, अगर अपील में चैलेंज किया तो अपील का डिसीजन आने से 14 दिन में. अगर मान लो अपील भी रिजेक्ट हो गई और अपील में चैलेंज नहीं किया तो ऐसी परिस्थिति में अपील का टाइम लिमिट खत्म होने से 14 दिनों में. फिर एक चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन दूसरे चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन में मर्ज हो गया एंड द अदर चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन इज नॉट हैविंग सिमिलर ऑब्जेक्ट. हमारे चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन को, मान लो हमारे मंदिर को हमने किसी चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन में मर्ज कर दिया, या हमारे स्कूल को हमने किसी हॉस्पिटल में मर्ज कर दिया. वन चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन गेट्स मर्ज्ड इनटू अनदर इंस्टीट्यूशन विद अ डिफरेंट ऑब्जेक्ट. इन सच ए केस मर्जर से 14 दिन में हमको एग्जिट टैक्स देना है. फिर उसके बाद अगली चीज दी हुई है, दैट इज चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन डिसॉल्व हो गया और डिसॉल्यूशन से 12 महीने में उन्होंने ये पैसा नहीं डिस्ट्रीब्यूट किया. डिसॉल्यूशन हो गया और डिसॉल्यूशन से 12 महीने में उन्होंने ये पैसा दूसरे चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन को नहीं डिस्ट्रीब्यूट किया. तो 12 महीने एक्सपायर होने से 14 दिन में हमको एग्जिट टैक्स देना है. एग्जिट टैक्स जो लगेगा वो MMR की रेट पे लगेगा, पर किस अमाउंट पे लगेगा? अमाउंट रहेगा एक्रीटेड इनकम. अक्रीशन, अक्रीशन मतलब इकट्ठा, आज तक जो इकट्ठा हुआ है उस सब पे टैक्स लगेगा, अक्रीशन जिसका हुआ है. और वो सिंपल बात है, एकदम सिंपल बात है, आज आपकी बैलेंस शीट में जो भी असेट्स हैं बस वो सभी तो अक्रीशन हुआ है. तो टोटल असेट्स पे आपको इनकम टैक्स देना है, टोटल असेट्स पे. और सोचना, मैं आपको बता रहा हूं टोटल असेट्स की किस वैल्यू पे. हमारे ट्रस्ट में जमीन मिली थी आज से 40 साल पहले, एक बहुत पुराना चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन है, बड़ा सा कॉलेज चल रहा था 40 साल से, 40 साल पहले जमीन मिली थी, 2 लाख रुपए की थी वो. आज उसकी वैल्यू 4.5 करोड़ रुपए है. टैक्स किस पे लगेगा, 2 लाख पे या 4.5 करोड़ पे? 4.5 करोड़ पे. भरोगे कैसे? अपनी बैलेंस शीट में 2 लाख रुपए आ रहे हैं, ठीक है, वो जमीन बेच दो, खत्म आपका इंस्टीट्यूशन. इनकम टैक्स की प्लानिंग ये है कि अगर आपका 12A गया तो आप गए, यू आर क्लोज्ड. आज बैलेंस शीट में जितने भी असेट्स आ रहे हैं सबकी मार्केट वैल्यू पे आपको 30% इनकम टैक्स लगेगा. इतना कैश थोड़ी पड़ा है अपने पास, राइट? दैट इज व्हाट आई एम सेइंग. आई सेड तिरुपति बालाजी ट्रस्ट, तो हमने कहा उसकी जो, मान लो अगर उनका रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो जाता है तो उनकी मार्केट वैल्यू ऑफ असेट्स, वो मंदिर की प्रीमाइसेस की मार्केट वैल्यू जो होगी,
अब वो बना होगा 200 साल पहले, 200 साल पहले 50 रुपए की होगी वो जमीन, आज 500 करोड़ की होगी। 500 करोड़ का उनको 30% देना है, दैट इज व्हाट दे आर सेइंग। कहां से लाएंगे पैसे? आई मीन दे मे हैव कैश, बट पीपल इन जनरल, दोज हु आर सच ट्रस्ट, दे मे नॉट हैव कैश। वो जो मार्केट वैल्यू ऑफ द टोटल असेट्स है, मार्केट वैल्यू ऑफ द टोटल असेट्स, उसके ऊपर आपको टैक्स देना है। ठीक है, बहुत ही बड़ी चीज है। आप सोचो टोटल असेट्स है और बाकी माइनस क्या करेंगे वो भी देखना, लाइबिलिटी नहीं माइनस करेंगे। आप सोच रहे हो असेट्स माइनस लाइबिलिटीज नेट अमाउंट पे, ऐसा नहीं, माइनस क्या कर रहे हैं, सिर्फ इनकम टैक्स माइनस कर रहे हैं। आज तक जो इनकम टैक्स पे कर दिया चलो वो हटा दो, बाकी कुछ और माइनस नहीं कर रहे हैं, लेस अमाउंट ऑफ इनकम टैक्स पेड। ठीक है, जो भर दिया उतना माइनस कर लो, बाकी की वैल्यू पे टैक्स दो और उसमें से भी रिफंड हटा देना, नहीं तो इनकम टैक्स भर दिया बाद में रिफंड ले लिया तो नेट कर लेना। एंड देन अमाउंट शोन एज असेट्स विच आर एक्चुअली यू कैन से मिसलेनियस एक्सपेंसेस टाइप ऑफ असेट्स विच आर रिप्रेजेंटिंग डेफर्ड एक्सपेंसेस नॉट रियल असेट्स। बैलेंस शीट में असेट साइड पे ऐसा कोई डेफर्ड एक्सपेंस आ रहा है तो उसका 30% नहीं देना है बिकॉज दैट इज नॉट एन असेट्स। बहुत ही खतरनाक सेक्शन है। अगर किसी चैरिटेबल और रिलीजियस इंस्टीट्यूशन का रजिस्ट्रेशन कैंसल हो जाता है या ऐसा कुछ हो जाता है जो यहां लिखा है, ऑब्जेक्ट चेंज हो जाते हैं, नया रजिस्ट्रेशन नहीं मिलता है, तो गए वो। और अब बहुत बड़ा प्रेशर है इन सब इंस्टीट्यूशंस के ऊपर कि ये लोग सब ईमानदारी से रहें। अगर इनका रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गया मतलब इनका टोटल आज तक जो वेल्थ है उस वेल्थ का 30% टैक्स ले रही है सरकार। वेल्थ टैक्स तो खत्म कर दिया सरकार ने, और वेल्थ टैक्स इतना होता भी नहीं था, वेल्थ टैक्स तो 1% होता था। यहां पर सरकार क्या कर रही है, टोटल असेट्स का 30% ले रही है इनकम टैक्स, और ये इनकम टैक्स आपको लगेगा। अब देख लो आपको एग्जम्पशन चाहिए तो चाहिए, नहीं तो जीवन भर का टैक्स कभी ना कभी एक बार देने की बात आएगी आपको जिस दिन इंस्टीट्यूशन खत्म होगा आपका। अभी यहां पे छोटी छोटी बातें हैं, छोटी छोटी कैसी बातें हैं कि मान लो इस ट्रस्ट को एग्रीकल्चर इनकम से भी कोई वेल्थ अक्यूमुलेट की है तो उस पर थोड़ी टैक्स लग जाएगा। यू कैन नॉट टैक्स एग्रीकल्चर इनकम इवन इनडायरेक्टली दैट पे। तो उनने यही कहा है कि भाई अगर ये वेल्थ एग्रीकल्चर इनकम से अक्यूमुलेट की है तो उसको प्रोरेटा बेसिस पे हटा देना। दूसरा उन्होंने ये कहा है कि रजिस्ट्रेशन के पहले कोई वेल्थ अक्यूमुलेट की थी, मान लो हमारा ट्रस्ट बना था 2006 में, हमने रजिस्ट्रेशन कराया 2010 में, तो 2006 से 10 तक तो हम इनकम टैक्स दे चुके हैं। तो मेरा ये कहना है कि 2010 की बैलेंस शीट आपकी इंपॉर्टेंट है जहां तक आप इनकम टैक्स दे चुके हो, और अब 2018 में रजिस्ट्रेशन कैंसल हुआ तो व्हाट विल हैपन इज आपको जो 2010 से 18 के बीच में वेल्थ अक्यूमुलेट की है उसी के ऊपर इनकम टैक्स लगेगा। 2010 से 18 के बीच में जो वेल्थ अक्यूमुलेट की है केवल उसी के ऊपर इनकम टैक्स लगेगा। एग्जिट टैक्स विल अप्लाई ऑन व्हाट, ऑन दैट इंक्रीमेंटल वैल्यू। तो उन्होंने यही कहा है कि जो रजिस्ट्रेशन के पहले का वेल्थ है उसके ऊपर इनकम टैक्स नहीं लगेगा। 2018 की बैलेंस शीट के सारे असेट्स माइनस 2010 के असेट्स कर देना क्योंकि वही वो एक्स्ट्रा वेल्थ है जिसके ऊपर आपको टैक्स लगेगा। फिर उसके बाद अगली चीज आती है असेट्स एंड लाइबिलिटीज ट्रांसफर टू अदर चैरिटेबल। अगर ट्रस्ट डिसॉल्व हो गया तो 12 महीने में जो ट्रांसफर कर दिया दूसरे इंस्टीट्यूशन को उस पर एग्जिट टैक्स नहीं लगेगा। अगली चीज आती है एग्जिट टैक्स इज पेएबल इवन इफ इनकम टैक्स इज नॉट पेएबल। एग्जिट टैक्स तो आपको लगेगा, इनकम टैक्स लगे नहीं लगे हम तो एग्जिट टैक्स लेंगे, और फिर इसमें से अलग से कोई और खर्चे वर्चे कोई चीज का डिडक्शन नहीं मिलेगा, और कुछ डिडक्शन नहीं मिलेगा। और अगर आपने 14 दिन में एग्जिट टैक्स नहीं दिया तो वही कॉन्सिक्वेंसेस होंगे जो टैक्स नहीं देने के होते हैं। यहां दो लिखे हैं, दो और बता देता हूं। एक लिखा है इंटरेस्ट, अगर आपने एग्जिट टैक्स नहीं दिया तो आपको ब्याज लगेगा, और दूसरा लिखा है ट्रस्टी शैल बी ट्रीटेड एज ऑफिसर इन डिफॉल्ट। तो जो ट्रस्टी मैनेजर है ही विल बी ट्रीटेड एज ऑफिसर इन डिफॉल्ट, प्लस टैक्स नहीं भरने पर आपको पेनल्टी लगती है, जितना टैक्स उतने तक की पेनल्टी लग सकती है, सेक्शन है 221। और फिर जेल भी हो सकती है 7 साल तक की। इनकम टैक्स का गोल्डन रूल है, कोई भी टैक्स हो, कोई भी टैक्स, ठीक है, वो इनकम टैक्स हो, वो टीडीएस हो या कुछ भी हो, इफ यू डोंट पे द टैक्स यू आर लायबल फॉर इंटरेस्ट, यू आर असेसी इन डिफॉल्ट, प्लस पेनल्टी अंडर सेक्शन 221 कैन अप्लाई,
और पेनल्टी कितनी, जितना टैक्स है उतनी पेनल्टी लग सकती है और जेल हो सकती है 276B के अंतर्गत 7 साल तक की, 7 years, 3 महीने से 7 साल तक की जेल हो सकती है। तो यहां भी ऐसा ही प्रपोजिशन है, यू हैव टू पे एग्जिट टैक्स एंड इफ यू डोंट पे एग्जिट टैक्स दिस इज व्हाट विल हैपन। ठीक है, ये हो गई बात। अब एक छोटी सी बात लिखिए, थोड़ी सी इंटरेस्टिंग बात है और रैशनलिटी पर बेस्ड है, मतलब आपने किसी की ऐसी तैसी कर दी और फिर उसको थोड़ा सा कह दिया ये लो मजा करो, ऐसी बात है समझना। एक ट्रस्ट ने किसी जमाने में 2 लाख रुपए में जमीन खरीदी थी जब उनको इनकम टैक्स नहीं लगता था। आज उस ट्रस्ट का रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गया 2018 में। जब 2018 में रजिस्ट्रेशन कैंसिल हुआ तब उस जमीन की मार्केट वैल्यू थी 10 करोड़। ठीक है, तो हमने क्या कहा, आपको एग्जिट टैक्स कितने पे लगेगा, 10 करोड़ पे। आज की मार्केट वैल्यू पे इनकम टैक्स लगेगा 10 करोड़ पे, उसमें से वो 2 लाख का भी डिडक्शन नहीं देंगे जो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन है, कोई कैपिटल गेन थोड़ी निकाल रहे हैं। तो 10 करोड़ की 30% आपको इनकम टैक्स लग जाएगा, चलो दे दिया और कोई चॉइस भी नहीं थी। अब एक हफ्ते बाद हमने ये जमीन बेची 10 करोड़ 50 लाख में। एओ का कहना है कि अब कैपिटल गेन लगेगा क्योंकि आपने जमीन बेची, जमीन वॉज अ कैपिटल असेट विच इज ट्रांसफर, कैपिटल गेन टैक्स लगेगा। सेल कंसिडरेशन कितना, 10 करोड़ 50 लाख। एओ का कहना है कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कितनी, हमारा कहना है सब 10 करोड़ पे तो ले लिया ना टैक्स, अब कॉस्ट 10 करोड़ मानो। एओ का कहना है कि नहीं, खरीदी कितनी थी तुमने, कॉस्ट मतलब क्या, जितने में खरीदा, खरीदी कितने में, 2 लाख। तो 10 करोड़ 50 लाख माइनस 2 लाख, इसके ऊपर कैपिटल गेन टैक्स दो, तो डबल टैक्सेशन हो जाएगा। ये तो एक बार तो 10 करोड़ पे टैक्स ले ही चुके हो आप, फिर जब बेचूंगा तो फिर कॉस्ट वही लोगे, ये तो गलत है। सरकार ने कहा नहीं, इतना अनफेयर तो हम नहीं हो सकते, अनफेयर है हम हैं पर इतने थोड़ी हैं। तो ये लो, उस दिन की मार्केट वैल्यू को हम कॉस्ट मान लेंगे, उस दिन की जो मार्केट वैल्यू है नाउ इट विल बिकम कॉस्ट। वेरी रैशनल प्रपोजिशन, राइट? सो उस दिन की जो भी मार्केट वैल्यू है अब क्योंकि वो कॉस्ट हो जाएगी, एंड देयरफॉर फॉर दैट रीजन अब आगे आपको 10 करोड़ पे वापिस टैक्स नहीं लगेगा। ठीक है, विच इज क्वाइट अ फेयर प्रपोजिशन। चलो, इसके साथ ये चैप्टर होता है, आखिरी पॉइंट था ये चैप्टर का। एग्जिट टैक्स का कंसेप्ट मैंने बताया, तो रजिस्ट्रेशन कैंसिल होना इज डिजास्ट्रस, इसीलिए आप वो चैप्टर के शुरू में एक सर्कुलर देख लो, मैंने बताया था तभी पढ़ा था, और मैंने बताया था क्योंकि एग्जिट टैक्स की बात आती है इसलिए इनकम टैक्स विभाग ने कहा कि हम अब रजिस्ट्रेशन इतनी लाइटली कैंसिल नहीं करेंगे। राइट, आई होप यू आर एबल टू फाइंड दैट आउट। अब जो रजिस्ट्रेशन कैंसिल किए जाएंगे वो इतने लाइटली नहीं किए जाएंगे। देर वॉज अ सर्क्यूलर, आई विल जस्ट फाइंड इट आउट एंड कम टू यू विद दैट। अरुण, वेयर इट इज, 308 ढूंढता हूं मैं, 308, यस, सर्कुलर नंबर 21 ऑफ 2016। इसमें उन्होंने कहा है कि क्योंकि ये सेक्शन बड़ा डिजास्ट्रस है तो रूटीन वे में हम रजिस्ट्रेशन कैंसिल नहीं करेंगे, मियरली ग्रॉस रिसिट्स के 20% से ज्यादा बिजनेस रिसिट्स हैं, ऐसे फ्लिमजी रीजंस पर हम रजिस्ट्रेशन कैंसिल नहीं करेंगे। ठीक है, देयर शुड बी सम कंक्रीट बेसिस फॉर कैंसिलेशन ऑफ रजिस्ट्रेशन, दैट इज व्हाट दे हैव रिटन अप हियर इन दिस सर्कुलर। सो ये छोटी सी बात है, इसके बाद चैप्टर खत्म होता है। अब 2 मिनट इस चैप्टर को देख लो, फिर हम चालू करते हैं अगला चैप्टर विच इज असेसमेंट ऑफ कंपनीज।